सभी को प्रणाम। पुरानी खांसी हो, सर्दी जुकाम, एलर्जी की प्रॉब्लम होने पर हम क्या करें? तो उसके लिए वासावले सर्वोत्तम आयुर्वेदिक दवा है। ये हमारे हाथ में आयुर्वेदिक कंपनी डाबर की दवा आप देख रहे हैं, वासावले, जिसका कि प्रयोग हम वर्षों से करते आए हैं अपने परिवार में। सर्दी जुकाम, खांसी, एलर्जी, श्वास काश में इसका ज़बरदस्त उपयोग और लाभ देखा गया है। पिपली, वासा, मिश्री आदि दिव्य सामग्रियों के संयोग से बनी ये वासावले दवा, और इसमें यदि हम सीतोपलादी चूर्ण मिला देते हैं, 1 चम्मच वासावले, आधा चम्मच सीतोपलादी चूर्ण, तो इसका लाभ और दुगना हो जाता है। फेफड़ों में जमा बलगम वगैरह सब निकल जाता है। श्वास नली में सूजन हो, एलर्जी हो, रक्त पित्त की समस्या हो, तो इसमें ये इन दोनों का ज़बरदस्त लाभ देखा गया है और बहुत ही कारगर हैं। आजकल जो खांसी चल रही है वो लंबी चलती है, उसकी निवृत्ति में इस का प्रयोग आप करके देखें, आपको लाभ अवश्य मिलेगा। वैसे तो इस दवा का कोई साइड इफेक्ट नहीं है, फिर भी गर्भवती माता बहनों को और बहुत ही कम उम्र के बच्चों के लिए वैद्य की चिकित्सा परामर्श में ही दवा को लिया जाए तो अच्छा है। और जो डायबिटीज़ के पेशेंट हैं उनके लिए भी एक बार वैद्य जी से आप संपर्क कर ही दवा का प्रयोग करें। बाकी अन्य सभी कोई दवा बेझिझक ले लेनी चाहिए, बहुत ही अच्छी दवा है। इससे सर्दी जुकाम, खांसी, एलर्जी सभी रोगों की निवृत्ति बड़े आसानी से हो जाती है और कितने ही दिनों की पुरानी खांसी हो दूर हो जाती है। सबके लिए शुभकामनाएं हो।